नमस्कार, योगिता's रेसिपीज में मैं योगिता मोहित है आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम रेसिपी देखने वाले हैं तो फायदेमंद और सेहतमंद ऐसी नुस्खा है ये तुलसी का काढ़ा। देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या सामग्री लगने वाली है। आप ये काढ़ा जरूर ट्राई कीजिएगा, आपको सर्दी और खांसी में काफ़ी फायदेमंद लाभदायक ऐसा ये काढ़ा बन जाएगा और आपको आराम भी मिलेगा। और आपको ये काढ़े की रेसिपी कैसे लगी, आपको फ़ायदा हुआ क्या नहीं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और रेसिपी पसंद आई तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या सामग्री लगने वाली है। आज हम घरेलू नुस्खा तुलसी का काढ़ा बनाएंगे जो कफ और सर्दी के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इस ठंडी में आप ये बना के पी सकते हो। तो एक गिलास के लिए सामग्री में मैं आधा टीस्पून अजवाइन लिए, आधा टीस्पून मैंने अलसी लिए, यहाँ पे तुलसी के पत्ते हैं, 4 से 5 काली मिर्च के दाने हैं और 2 लौंग है और पाव टीस्पून हल्दी है और अदरक है ये ताजा वाला। गैस पे मैंने एक स्टील का पतीला रखा है। हम 1 गिलास पानी ऐड करेंगे इसमें। अभी पानी में हम सारी चीजें मिला लेंगे। देखिए, अलसी, लौंग, काली मिर्च के दाने और अजवाइन हम हाथ से थोड़ा सा मसल कर इसमें डाल देंगे। तुलसी के पत्ते डालने वाले हैं हम 6 से 7, हल्दी डालेंगे और अदरक को कूट करके हम इसमें डालते हैं। अदरक डालेंगे। अभी इसे उबाल आने तक हमें इसका 1 गिलास का आधा गिलास तक उबाल आने तक हमें वेट करना है। देखिए, इसकी आधी क्वांटिटी में हमें इसका अर्क निकालना है, उसे सेवन करना है। काफी फायदेमंद और कफ और सर्दी के लिए काफी राहतमंद ऐसा ही नुस्खा है। मेरे मम्मी ने हमें सिखाया है, मैं मेरे बच्चों के लिए भी बनाती आई हूँ हमेशा। इजीली बनने वाला, सभी सामग्री घर में ही रहती है, तो एकदम परफेक्ट ऐसा नुस्खा है सर्दी खांसी के लिए। 3 दिन आप इसे सेवन करोगे। सोते समय आपको लेना है, तुरंत बना के तुरंत लेना है। बच्चों को दे रहे तो आप इसमें शहद का 1 चम्मच डाल के इसे मिलाना है, लेकिन शहद कभी डालना है मैं आपको बताऊंगी इसमें। देखिए, अभी इसका थोड़ा सा आधी क्वांटिटी तक हम वेट करेंगे। 5-6 मिनट के बाद मैंने इसे उतारा है चूल्हे से। अभी देखिए, इसे मैं छान लेती हूँ तो आपको बताती हूँ। देखिए, अपना काढ़ा रेडी है। देखिए, बराबर आधा गिलास काढ़ा रेडी हो चुका है। और कैसे बना है देख सकते हो। मैंने 1 गिलास लिया था इसका। अभी समझो इसमें आपको बच्चों को देना है तो आपको 1 चम्मच शहद इसमें मिला के देना है ऐसे ही। लेकिन चूल्हे से निकालने के बाद गुनगुना होने पर शहद मिलाना है और उन्हें देना है। और बच्चों को इसका आधा देना है, आपको इतना नहीं देना है, बड़ों के लिए इतना काफी है। और बच्चों को आपको पाव भाग इसका देना है, लेकिन गरम गरम देना है, इतना ध्यान रखिए। काफी फायदेमंद ऐसा ही नुस्खा है, जरूर बनाइएगा और 3 दिन तक इसे आपको सेवन करना पड़ेगा। अब मैं इसे पी के बताती हूँ आपको। मुझे सर्दी भी हुई, 2 दिन से मैंने पिया है ये काढ़ा बना के। अभी 3रा दिन में मैं ट्राई कर रही हूँ। 2 दिन में काफी फायदेमंद साबित हुआ है, मुझे काफी फर्क पड़ा है। मैंने शहद मिलाया नहीं है, आप शहद भी मिला के पी सकते हो। वाह, मस्त बना है। सभी चीजें फायदेमंद है जो हमने इसमें ऐड की है और मैं हमेशा बनाते आई हूँ। काफी 3 दिन में राहत मिलती है, आराम मिलता है। इसे पी के आराम से रजाई ओढ़ के सो जाना है, मस्त एकदम। सुबह उठना है तो काफी फायदा होगा आपको।